हेलो फ्रेंड्स, आई एम धीरेन्द्र अगेन एंड वेलकम टू expertdemo.com। जैसे आप देख रहे हैं कि आज आपके लिए एक वैक्यूम क्लीनर का वीडियो डिमॉन्स्ट्रेशन हम दिखाने वाले हैं, जो कि आता है यूनिवर्सल कॉर्पोरेशन के अगारो ब्रांड से। ये एक पावरफुल 800 वॉट का हैंड हेल्ड वैक्यूम क्लीनर है और इससे आप अपने घर की 360 डिग्री डीप क्लीनिंग भी कर सकते हैं। अब आप ये सोच रहे होंगे कि हैंड हेल्ड वैक्यूम क्लीनर क्या होता है। बेसिकली वैक्यूम क्लीनर लार्ज साइज़ में भी आते हैं और स्मॉल साइज़ में भी आते हैं, और जो आप हाथ में उठा के आसानी से काम कर पाएँ, जिससे आसानी से क्लीनिंग कर पाएँ, उसे हैंड हेल्ड वैक्यूम क्लीनर बोलते हैं। तो आइए इसी के बारे में जानते हैं। सबसे पहले आपको इसकी अनबॉक्सिंग दिखा देते हैं। बॉक्स के अंदर आपको एक वैक्यूम क्लीनर यूनिट मिल जाता है, जो कि बहुत ही लाइट वेट है और आसानी से होल्ड किया जा सकता है। इसकी पावर कॉर्ड पूरे 5 मीटर की लेंथ वाली मिल जाती है। एक मल्टी अटैचमेंट कनेक्टर मिल जाता है। एक मल्टी यूटिलिटी ब्रश मिल जाती है। एक क्रिवाइस नोजल भी मिल जाता है। इसके साथ साथ एक फ्लेक्सिबल होस पाइप मिल जाता है, जिसे आप डिफ़िकल्ट एरिया में क्लीनिंग करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसके ऊपर एक सिंपल ऑन ऑफ स्विच दिया जाता है। वैक्यूम को क्लीन करने के लिए इसे ओपन करना बहुत ही आसान है। सिंगल बटन को पुल करके इसे ओपन या क्लोज किया जा सकता है। आइए अब जानते हैं इसे यूज़ कैसे करना है। सबसे पहले वैक्यूम क्लीनर के आगे मल्टी अटैचमेंट कनेक्टर को फिक्स कर लें। ये एक बहुत ही पावरफुल वैक्यूम क्लीनर है, जो मेटल को भी आसानी से सक कर लेता है। इस ब्रश की अटैचमेंट की मदद से आप कर्टन की क्लीनिंग, एसी के वेंट की क्लीनिंग, विंडोज़ की क्लीनिंग, जहाँ पे छुपी हुई डर्ट होती है उसे आसानी से आप निकाल के क्लीन कर सकते हैं। साथ ही साथ कंप्यूटर का कीबोर्ड या डिफरेंट अप्लायंसेस को भी क्लीन कर सकते हैं। किसी भी तरह की अपहोल्स्ट्री जैसे सोफ़ा या चेयर, उसकी आसानी से क्लीनिंग कर सकते हैं। क्रेविस नोजल की मदद से डिफ़िकल्ट एरियाज़ को आसानी से क्लीन किया जा सकता है, जैसे सोफ़े में छुपी हुई डस्ट, या फिर विंडो पैनल्स को क्लीन किया जा सकता है। डिफ़िकल्ट एरिया जहाँ पे वैक्यूम क्लीनर आसानी से नहीं पहुँच पाता, उसके लिए आप फ्लेक्सिबल होस पाइप को कनेक्ट करके कोई भी अटैचमेंट इसमें लगा के आसानी से क्लीन कर सकते हैं। तो इस तरह से आप आसानी से इन तीनों अटैचमेंट की मदद से अपने घर की कंप्लीट डीप क्लीनिंग कर सकते हैं।